कहते हैं दिल्ली से पंजाब की रात वाली सड़क पर सिर्फ ट्रक नहीं चलते, कुछ ऐसा भी भटकता है जो रोशनी से बचकर चलता है और अंधेरे में ही दिखाई देता है। अमन एक ट्रक ड्राइवर देर रात दिल्ली से निकला। सड़क खाली थी, बस हेडलाइट की लंबी रेखा और चारों तरफ काली धुंध। कुछ दूर चला ही था कि उसे सड़क किनारे एक औरत खड़ी दिखी, सफेद साड़ी, लंबे बाल और बिल्कुल स्थिर। पर जैसे ही हेडलाइट उस पर पड़ी वो एकदम गायब। अमन का गला सूख गया। मन में सोचा नींद होगी, थकान होगी, पर सफर तो करना ही था। उसने रेडियो ऑन किया, लेकिन उसमें से सिर्फ कर्कश शोर आया और फिर पीछे से किसी के हंसने जैसी आवाज, धीमी पर साफ। अमन ने शीशा देखा। पीछे ट्रक में एक परछाई एक पल के लिए दिखी, फिर अंधेरे में समा गई। ट्रक जोर से झटका खा गया, जैसे किसी ने पीछे से धक्का मारा हो। अमन घबराकर नीचे उतरा, पर चारों तरफ सिर्फ घनी धुंध और गहरी चुप्पी। वो दोबारा आगे बढ़ा, लेकिन धुंध इतनी घनी हो गई कि सड़क ही गायब सी लग रही थी। और तभी सड़क के बीचों बीच वही औरत सीधे उसके ट्रक की तरफ चेहरा करके खड़ी। अमन ने हॉर्न बजाया, पर वो हिली तक नहीं। डर के मारे उसने ट्रक मोड़ा, आंखें झपकाई और जब दोबारा देखा, सड़क फिर खाली। अब उसकी सांसें तेज थी, हाथ कांप रहे थे और दिल जैसे गले में अटक गया हो। कुछ दूर एक पुराना ढाबा दिखा। अमन वहीं रुका। ढाबे का बूढ़ा मालिक उसे देखते ही समझ गया। मालिक बोला, बेटा क्या देखा तूने? चेहरा बता रहा है कि कुछ ठीक नहीं। अमन में सब बताया। सड़क किनारे की औरत, हंसी, परछाई। मालिक की आंखों में गहरी खामोशी उतर आई। मालिक बोला, ये रास्ता सालों से अभिशाप झेल रहा है। कभी एक औरत यहाँ हादसे में मरी थी, कोई उसे समय पर नहीं बचा पाया। कहते हैं उसकी आत्मा अब हर उस शख्स के साथ चलती है जो रात में इस सड़क को पार करे। अमन के रोंगटे खड़े हो गए। उसे लगा जैसे बाहर उसकी ट्रक की हेडलाइट पर कोई खड़ा होकर देख रहा है। मालिक, आज रात कहीं मत जा, यहीं सो जा। ये सड़क रात में किसी की नहीं होती। उस रात के बाद अमन ने एक फैसला कर लिया, वो कभी भी रात में सफर नहीं करेगा।